नहीं उठ रहा, नहीं उठ रहा, इससे ज़्यादा नहीं उठ रहा। छोड़ो, इसके बाद ऐसे रखो। सर्वाइकल है, आपको फोर्सेस शोल्डर है, सर्वाइकल है। तो जो सब क्या करते हो आप? सही से है तो सर्वाइकल कैसे होता है आपको? जैसे आप रोना रोना चेहरा करोगे वैसे क्या होगा? तो आप किसने बोला? मैसेज आएगा आपको? क्या किसने बोला? आपका है ना ये पता। तुम मत देखो, सीधा माता जी, सीधा सीधा लो, छोटा सीधा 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 उठाओ, हाथ उठाओ, सीधा उठाओ, उठाओ, ऐसे उठाओ, सांस उठो, सांस लो, सांस लो, सीधा गर्दन को छोड़ो, मेरे ऊपर भरोसा रखो, भरोसा करो, नाक से सांस लो, बिल्कुल लो, छोड़ो, ढीलो छोड़ो, नाक से सांस लो, बस बस बस, बहुत प्यारी। हाथ उठाओ, हाथ उठाओ, उठाओ, सीधे सीधे करो, आइयो वेरी गुड, उठा हाथ। अभी तक तो मेरा भी जा रहा है, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा, ऐसे नहीं जाएगा, बाबू थोड़ा जाएगा पूरा, जो हाथ सही था, वो तो मेरे पास वीडियो पड़ा है, मेरे हमारे पास एक सबूत है, अरे ना उठा के देखो, सही है ना, ऐसे सही है तो बस बाबा इसमें है, इसीलिए वीडियो बनाया, ऐसे धीरे धीरे आराम से, हाँ घुमा, हम लोग और पीछे लेके जाओ माता जी, देखो ये देखो पीछे की तरफ देखो, मेरे देखो, ऐसे ऐसे ऐसे
सही है। कुछ नहीं याद है वो जादू हुआ जादू हुआ चमक रहा है नहीं हो यार तो नहीं लो दर्द नहीं है दर्द नहीं हो रहा थोड़ा सा क्या है हमारी उम्र है थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि मसल्स टाइट हो रखी है और आपके पैरों की वजह से भी वो मसल्स टाइट है धीरे धीरे अब का है देखो धीरे धीरे बेटा धीरे धीरे अब आप आज उम्र के साथ पकड़ा है ऐसे ही लगे बड़ा कर लगेगा ये इसमें तो दर्द है घुटने में गैप पड़ गया है गैप पड़ गया कि गैप कम हो गया गैप कब लेके आएंगे हम लोग गैप कम हो गया है गैप पड़ा नहीं गैप कम हो गया गैप कम हो गया है अब कम हुआ ये गैप तो बढ़ाएंगे एक पैसे करना है जिनका वो अरे आइटम ना मैंने बोला ना ये आ जाना आइटम निकाल दूंगा हाँ हाँ ये तो आपने तो बोला अभी तो निकालना नहीं निकालना मेरे को बाहर जाना है बाहर नहीं करना कहाँ जाओगे अभी नहीं करना शादी है पोते की शादी सीधा सुनो सीधे चलो पिछली बार इतने आप बात भी नहीं कर रहे थे आऊँ पिछली बार का वीडियो नहीं बनाया बस मैंने गलती करी पिछली बार आपके आंखों से आंसू नहीं रुक रहे थे और इस बार आपके मुंह से मुस्कान नहीं हट रही है अरे ठीक तो हो जाए अरे ठीक हो जाते ऐसे आगे आज तो खुद से ऐसे आगे आज तो ये तो आपकी बच्ची रहती है कौन रहती है वहाँ पे क्यों रहती है उन्होंने कहा जब से अच्छा क्या चल के देखो सुन वजन कम नहीं हुआ आपका चावल खाना मना क्या मना थोड़ा खाया हम सिंधी लोग की चावल के बिना रहते नहीं है मालूम है नहीं ना मैं खाली भर के नहीं खाती चलो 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 अच्छा चलो सिंधी लोग तो क्या चावल के बिना रहते नहीं एक टाइम खाते ही खाते कर दो बोलो आटा नहीं इसमें ये इसमें हाँ ये तो ये